देखो बहुत सुंदर लग रहा है। यहाँ पे विंडो है 1 2 3 4 5 विंडो। और यहाँ पे ये टूटी है। अच्छा, और यहाँ से चढ़ने के लिए सीढ़ी भी है। वाह। और ये दो। और पीछे वाला कपड़ा कैसा लगता है इसका? पीछे वाला वाइट। इसका तो, अरे इसको पिंक कलर का इसकी छत है और येलो कलर के दरवाजे। अरे इसमें तो सीढ़ी भी है चढ़ने के लिए 1 2 3 4 5। वाह, ये तो नारियल अन्ना है। नारियल अन्ना, ये नारियल का पेड़ है। और इसकी ये बालकनी, वाह बहुत सुंदर लग रहा है। और देखो अंदर से सारा जो भी सामान है वो फैल गया। अरे ये तो सब गिर गया, भूकंप आया है इसमें, भूकंप आ गया। चलो वापस से जमाए। हाँ चलो, अब बताओगे कहाँ जमेगा, ये कहाँ जमेगा? ये क्या है? ये है एक बाथटब। वाह, बाथटब। ये कहाँ जमेगा? ये जमेगा बाथरूम में। बाथरूम में। ये टॉयलेट सीट किचन में क्या कर रही है? अरे ये लगा एक और वाह, छोटा सा क्या है? सोफा। ये एक सोफा जैसी दिख रही चेयर। जमाओ इसको, कहाँ जमेगा ये? ये इस वाली चेयर के साथ जमेगा। वाह, अरे कितना अच्छा सोफा, छोटा छोटा सोफा। और ये है एक सोफा। एक और सोफा। ये थोड़ा अलग। अच्छा, ये एक लोगों के लिए है, वो 2 लोगों के लिए? नहीं, ये 2 लोगों पे बैठने, ये एक है। और हमारे पास है छोटा सा टेलीफोन। इसमें छोटी रिंग बजेगी, ट्रेन ट्रेन ट्रेन, फिर फोन उठाएगा। वो हम इधर रखेंगे। फिर फोन उठाएंगे उसमें। वाओ। और हमारे पास है 2 डॉल। वाओ, ये छोटी छोटी डॉल। वाओ, इतनी सुंदर डॉल है ये तो। इसमें है दोनों लड़की। अच्छा, एक ने चोटी करी है इसलिए इसके लड़के जैसे बाल दिख रही है। ये कहाँ जमेगा? ये कोई जमने वाला नहीं। जमने वाला नहीं है। ये कहाँ? ये कहीं पे भी जा सकता है। ये सोफे पे बैठेंगे। चलो इसको चलो उठा लेंगे। ओए, ये गिर गई। नहीं, इसको नहाने जाना है। ये नहाने जा रही है। क्लिक। ये नहाने के लिए टब में लेट गई है ना? हाँ। वाओ, ये नहा रही है अभी। और ये उसका तैयार होने का है। ये फर्स्ट फ्लोर पे, और नीचे उसके बैठने के लिए है। और ये तीसरे वाले कमरे में उसके पढ़ने के लिए और सोने के लिए है। वाओ, इसके वॉल पे तो पेंटिंग भी है, टेडी वाली और एक प्रिंसेस वाली। और नीचे वाले रूम में इसका किचन है, जहाँ ये बैठ के खाना खाती यहाँ है। पे सो रही है। हाँ, वाओ। बाय बाय, गुड बाय, बाय बाय। तो बहुत ही मज़ा आ रहा है इस गेम में। चलो चलो जल्दी से बताओ कितने कमरे हैं इसमें? 1 2 3 4। 6 कमरे कहाँ है? 4 है इसमें तो। देखो, ये एक स्टडी वाला अच्छा, बेडरूम। ये वाला और एक किचन। और इसमें विंडो कितनी है? 1 2 3 4 5 6 7 8 9। इसके पीछे विंडो है। और इसमें डोर कितने हैं? 1 2 3। और ये विंडो तो उसकी राउंड वाली है। वाओ, बहुत सुंदर लग रहा है। अब इसका ये तो पीछे वाला हो गया। और सामने कैसे दिखता है रूम? सामने से रूम कैसे दिखता है? चलो ये देखो, बहुत सुंदर लग रहा है। यहाँ पे विंडो है 1 2 3 4 5 विंडो। और यहाँ पे ये टूटी है। अच्छा, और यहाँ से चढ़ने के लिए सीढ़ी भी है। वाह।